नमस्ते। मैडम अभी आप कहिए, फिर हम शुरू करेंगे फेसबुक लाइव। शुरू करो। ओके जी। ओनली 2-3 मिनट्स इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स एंड देन इट विल बी मैडम यू लेट्स स्टार्ट। क्योंकि अभी बजे हैं कितने बज के 5:35 है। मैं 6:15 बज तक हूं आपके साथ। और मैडम हमारे इंस्टीट्यूट के बारे में या कुछ एनी अदर थिंग व्हिच आई कैन गाइड यू और मेरे पास पूरी इंफॉर्मेशन है। मेरे पास सब कुछ है। ये देखो ये सब कुछ है। ओके ये है, ये भी है, ये भी आपका कागज है। ठीक है जी मैडम। हमारे हमारे वाइस चांसलर हर्षद पटेल जी साथ में हैं। थैंक यू डॉक्टर। थैंक यू डॉक्टर पटेल। ठीक है लेट्स बिगिन। आप जारी रखना क्योंकि फिर मेरी दूसरी मीटिंग में आज जाना है ना, तो मैं अपना काम करके चली जाऊंगी। ओके तो आई एम स्टार्टिंग इफ यू लाइक। नमस्कार, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल द मिलियंस ऑफ व्यूअर्स। आई एम स्पीकिंग दिस डेलिबरेटली बिकॉज द पर्सनालिटी हु इज देयर विद अस has more than 15 million followers on social media. And this is the, you know, biggest day of our life. This is lifetime opportunity to witness the speech of a person who has inspired life of millions, rather, who is known as Daughter of India. And today also on her Facebook, she is writing about education only. She says that what is the value of education which doesn't inculcate passion and fearlessness for setting right what is wrong? So, in Teachers University, Indian Institute of Teacher Education, today it's a bright and sunny day because Dr. Kiran Bedi ji, she's there with us, Honorable Lieutenant Governor of Union Territory of Puducherry. And she says that until you spread your wings, you will have no idea how far you can fly. Life is not about finding yourself, life is about creating yourself. This is the story which Madam has posted today only. So, in presence of Honorable Vice Chancellor Dr. Harshad Patel, sir, I take opportunity to begin this program. Indian Institute of Teacher Education, it is the teacher university founded by then Chief Minister and current Prime Minister Honorable Shri Narendra Modi ji. It is a sector specific university and in this university we are preparing teachers. It is the vision of Honorable Narendra Modi ji that the teachers who are, you know, able to work well in any part of the world, globally exportable teachers, that is the cry which we are continuously doing at Teachers University. And today is a very big day. It is rightly told that human is the architect of possibility and engineer of impossible. We are architect of possibility. We make the things possible. And at the same time, we are engineer of impossibility. There are so many impossible things which Honorable Kiran Bedi Madam has converted into possible in her lifetime. And the entire India and world is knowing this. So with these remarks, may I request Dr. Harshad Patel sir, Honorable Vice Chancellor, Indian Institute of Teacher Education, to welcome Honorable Lieutenant Governor Madam with words. Namaskar. आज के इस वेबिनार में पूरा भारत इनको सम्मान से देखता है। कई सारे राज्यों की किताबों में बच्चे उनके साहस, वीरता, अनुशासन, प्रशासन, उनकी जीवनी का पाठ पढ़ते हैं। ऐसे पुडुचेरी के उपराज्यपाल श्री डॉक्टर किरण बेदी जी हमारे आईआईटी के इस वेबिनार में आप सभी के सामने फाइटिंग दिस ऑड्स इसके बारे में बात करने वाले हैं। हमारा सौभाग्य है हम यूनिवर्सिटी की ओर से बेन जी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। मैं कल महाभारत देख रहा था तो उसमें एक लव्य की बात थी जो द्रोणाचार्य जी के सीधे संपर्क में नहीं थे, फिर भी प्रेरणा लेके धनुर्विद्या में वो पारंगत हुए। इस प्रकार से कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स और युवा हैं जिन्होंने किरण जी की जीवनी में से बहुत सारी प्रेरणा ली है। तो आज पूरे विश्व को
इस महामारी में से टोटल फोर्सेस भी कैसे जैसे इवन एन ऑड्स वाला फॉर्मूला होता है लेकिन फाइटिंग विद ऑड्स है, तो इसके बारे में हमारे साथ बातचीत करेंगे। तो मैं आईआईटी की ओर से पुनः उनका स्वागत करता हूं। थैंक यू। Over to me, Mehul bhai. Over to me? Yes. Thank you very much, sir. Now, it's a lifetime opportunity for me to give a brief introduction which the entire world knows, yet it's a pleasant formality which I would be liking to do. Yes. Kiran Bedi ji, daughter of India, and she was born in a tennis playing family. So in her early life, she was a national level tennis champion. In school itself, she was junior national tennis champion at the age of only 16. And in Asian Tennis Championship, she was a champion at the age of 22. As we know all that she has been the first IPS officer, woman IPS officer in 1972. And for her, police means power to correct, power to prevent, and power to get things done. She served as police advisor to Secretary General in the United Nations in the Department of Peacekeeping Operations in New York. She is recipient of Raymond Magsaysay Award, which is Asia's Nobel Prize. So, isn't it? We are highly fortunate to have her over here. Dr. Kiran Bedi Madam, she is a law graduate, master's, and she has done her PhD. PhD in the subject drug abuse and domestic violence from Nehru. Fellowship also she received. She has written a number of books like I Dare, It's Always Possible, Creating Leadership, and so many other. She has been voted the most admired and trusted woman in India by Reader's Digest, by The Big Magazine, and so many other. And it's very exciting to know that there is a biopic on her life known as Yes, Madam Sir, which is made by an Australian filmmaker. And recent documentary also is there in Net Geo's Mega Icons. She's running two NGOs and presently she's working as Lieutenant Governor of Puducherry and entire India and entire world today. We are fortunate because she will be talking on the topic fighting the odds with inner force. She has fought so many battles in her life. We would be really happy to listen to that. So may I request Honorable Lieutenant Governor Kiran Bedi Madam. Thank you, Dr. Mehul Dawesa. Thank you, you're the Director, Center for Extension Studies, Indian Institute of Teacher Education. Thank you very much. Aapne mujhe yahan invite kiya. Dr. Harshad Patel, aapke Vice Chancellor, aapka dono ka dhanyavaad, aapne mujhe ye invitation diya. Mere liye shiksha bahut important hai, kyunki meri bhi life full of education rahi abhi tak, aur meri padhai band nahi hui. ग्रेजुएशन एमए करने के बाद मैंने लॉ डिग्री भी की, पीएचडी भी की, पोस्ट डॉक्टरल भी की, फिर बुक्स भी लिखी. मेरा मतलब कहने का है कि ये मेरी माँ बाप की देन थी. उन्होंने ये एक चीज़ मुझे कहा था जब हम छोटे थे, तो ये नहीं कह रहे थे कि हम बच्चे आपके लिए पैसे बचा रहे हैं शादी करने के लिए. वो ये नहीं कहते थे कि पैसे बचा रहे हैं तुम्हें विदा करने के लिए, दहेज दे के भेजने के लिए. वो कहते थे तुम्हारे लिए पढ़ने के लिए पैसे की कोई कमी नहीं, आप पढ़ाई करो, बाकी के निर्णय जिंदगी के आपने खुद लेने. सो जिसकी वजह से उन्होंने एक पढ़ाई की भूख पैदा करी कि शिक्षा. और मेरी माँ ये भी हमेशा ये कहती थी कि ये एक ऐसा धन है, शिक्षा ऐसा धन है जो कोई कभी नहीं चुरा सकता. क्योंकि मेरे टाइम पर वो डाउरी डेट्स भी होती थी और डाउरी की बहुत डिमांड होती थी, उसमें से बड़ी प्रॉब्लम्स भी आती थी. तो मेरे माँ बाप ने एक चीज़ बहुत समझाई कि ये एक ऐसा धन है जो तुमसे कोई छीन नहीं सकता है, इसलिए जितना पढ़ो कम है. सो ये शिक्षा मैंने ग्रहण, इसलिए आपने मुझे एज अ टीचर एजुकेशन आपने मुझे बुलाया, इसलिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ. आपने टॉपिक जो दिया है वो टॉपिक बहुत सुंदर है, उसके मेरे पास बहुत अच्छे उदाहरण हैं और मेरे सामने सबूत भी है. और सबसे बड़ा सबूत मेरे पास सामने ये है कि जब मैं आईजीपी तिहाड़ जेल थी तब मैंने बहुत दुख देखा
10,000 कैदी थे तिहाड़ जेल में, उसको बाद में वाश्रम बोलने लग गए। लेकिन कई चीज़ें, बल्कि आपको गुजरात से साबरमती आश्रम से मैंने सीखी, मैं आपको बताऊंगी वो मैंने क्या सीखा था। सो साबरमती आश्रम और साबरमती उधर का जो बड़ौदा जेल और साबरमती आश्रम से हमने बहुत कुछ सीख के लाए थे तिहाड़ जेल में, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। लेकिन तिहाड़ जेल जब मैं आईजी प्रिजन बन के गई तो वहाँ 10,000 कैदी थे, तमाम दुखी थे, एक दूसरे को कोसते थे, गाली गलौच करते थे, लड़ाई करते थे, झगड़े करते थे, राइटिंग करते थे, हर तरीके की गलत हरकत करते थे, रात को नहीं सोते थे, दिन में जागते थे, डॉक्टर से जाके धमकी लेके खूब सारी दवाइयाँ लेते थे ताकि वो खूब सारी, क्योंकि अंदर नशा की जो दवाई नहीं बिकती थी या अफीम नहीं बिकती थी या हेरोइन नहीं बिकती थी, कई अल्कोहलिक थे, उनको विड्रॉल सिम्टम्स थे। तो पहले दिन जब मैं राउंड में गई जेल के अंदर, पहले दिन तो मैंने राउंड जब राम को लिया तो मैंने देखा बहुत सारी आवाज़ें उठ रही हैं, बहुत सारी अजीब सी आवाज़ें। तो मैंने अपने स्टाफ से पूछा ये आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं, ऐसे लग रहा है मुझे कुछ चिड़ियाघर में मैं आई हूँ जहाँ हर जानवर अपनी रात को आवाज़ देता है तो आपको हर तरीके की आवाज़ उठती है। तो मैंने कहा ये आवाज़ें क्यों आ रही हैं, तो उसने बोला मैडम ये रात को सोते नहीं हैं, ये लोग सोते नहीं हैं। तो मैंने कहा ये क्यों नहीं सोते, ये सोते क्यों नहीं, बोले सारा दिन जागते हैं और नशे करते हैं और कोई एक्टिविटी इनके पास है नहीं है, इससे थकान भी नहीं होती है तो इसलिए ये रात को जागते हैं और दिन में इनको पास समय बर्बाद करते हैं। तो आपको मैंने आप बताना चाहती हूँ, आपने कहा है मुझे मानसिकता की, आपने टॉपिक मुझे ये दिया है जो आपने एड्रेसिंग द माइंड, या इट्स कॉल्ड फाइटिंग द ऑड्स विद इनर फोर्स। तो मैं इनर फोर्स की बात कर रही हूँ, इनर फोर्स क्या है, इट्स इनर फोर्स आपकी मानसिकता है, आपका मन, आपकी सोच, इनर फोर्स आपकी अंदर की ताकत। तो ये लोग बाहरी जीवन जीते थे हमेशा, बाहर सब कुछ बाहर, अंदर काला पूरा गंदा खराब भरा हुआ, उसमें हर चीज़ का उसमें एंगर द्वेष राग द्वेष सब कुछ भरा हुआ। तो मैंने जब पहली बार ये सुना कि मैंने कहा ये तो चिड़ियाघर है, ऐसे लगता है ये ह्यूमन जू है, ये ह्यूमन इंस्टीट्यूशन नहीं है, ये ह्यूमन जू है। तो अगले दिन से हमारे पास कोई बजट नहीं था, मैंने बार अपील की योगा के टीचर्स को, ब्रह्म कुमारीज को रिक्वेस्ट की, मेरे घर के तिहाड़ जेल के पास में हमारे ब्रह्म कुमारी का एक सेंटर था तो उनको रिक्वेस्ट की कि आप आइए इनको कुछ समझाइए। आपको खुशी होगी जान के कि जैसे जैसे उन्होंने सत्संग लिया, जैसे जैसे उनको सत्संग की अच्छी अच्छी आवाज़ आई, जैसे जैसे कीर्तन किया, जैसे जैसे दिमाग में स्वच्छता आई, एक मानसिकता वहाँ बदलने लगी और वो जो रात को चिड़ियाघर बनता था जेल, वो चिड़ियाघर नहीं, वो सोने लगा। सो प्रॉब्लम कहाँ थी, जेल तो वही था, वो वही थे, लेकिन उन्होंने चिड़ियाघर से उसको वापस एक ह्यूमन इंस्टीट्यूशन को कैसे बदला, अपनी मानसिकता से, अपने वातावरण से। तो हमने जब ये सत्संग शुरू किया तो ये ब्रह्म कुमारी बहने सिस्टर्स ने तुरंत हमारे पास आई, तिलक नगर पास में हरिनगर था, मेरी बहुत अच्छी बहन थी, वो उनको वो हमेशा समय से सेवा करने को तैयार थी। इसी तरीके से हमने योगा इंस्टीट्यूशन से बात की कि आप हमें आकर सेवा दीजिए। सो आज हमारे प्रधानमंत्री जी योगा डे उन्होंने विश्व को दे दिया, योगा विश्व को हमारे प्रधानमंत्री जी ने, देश की सबसे बड़ी देश के बड़ी पूंजी हमारी योगा एक पूंजी है, सारी दुनिया आज उसको प्रैक्टिस करती है और 21st या 22nd जून को योगा डे मनाने जा रहे हैं। योगा मानसिकता ही तो बदलती है क्योंकि वो संतुलन पैदा करती है। जिस स्कूल में, जिस क्लास में, जिस कॉलेज इंस्टीट्यूशन में ये योगा नहीं है, योग नहीं है, वहाँ की शिक्षा अधूरी है। क्योंकि योग जो है वो आपकी मानसिकता और अपने बॉडी को एक संतुलन देती है और वो एक भावना से जोड़ती है, एक ब्रेथ से सोचती है। क्योंकि वो कहते हैं ना हर आसन आप ऐसे करो जिसमें आपकी बॉडी का संतुलन आए, तो संतुलन आने से आपकी सोच बदलती है और उसके बाद सोच में संतुलन आने लगता है। मैं उसके बाद और उदाहरण देती हूँ, ये तो एक शुरुआत थी।
लेकिन मैं आपको 100% परिवर्तन का सबूत देती हूँ। वो सबूत ये है कि धीरे धीरे हम लोग मेडिटेशन की तरफ चले, पढ़ाई शुरू करी, बाकी एक्टिविटीज हमने की। तो ये एक्चुअली मेरे का गुजराती में भी बुक है मेरी, इट्स ऑलवेज पॉसिबल इंग्लिश में, ये जो ये गुजराती में भी ट्रांसलेटेड है, इट्स ऑलवेज पॉसिबल, ये संभव है। तो ये सारा, इनफैक्ट आई वुड रिक्वेस्ट द टीचर एसोसिएशन, टीचर आप इस बुक को पढ़िए, इसमें चैप्टर्स हैं, ये पंचायत के इसके चैप्टर्स हैं। ये एक सिर्फ जेल कैदियों के लिए नहीं है, ये मानवता की बुक है, जिसमें आपको ये उदाहरण मिलेंगे कि कैसे मानसिकता बदल दी जाती है। क्योंकि आज हम मानसिकता की, सो मानसिकता बदली जा सकती है, आप ये बदल नहीं सकते, बदल सकते। इसीलिए उस किताब का नाम भी है ये संभव है, इट्स ऑलवेज पॉसिबल। उसमें मैं आपको उदाहरण देती हूँ, हमने धीरे धीरे विपश्यना मेडिटेशन की, जिसका आपको पता है सेंटर इगतपुरी में है। इसके गुरु गोयनका जी ने ये बर्मा से, ये भगवान बुद्ध की देन, वापस बर्मा से इंडिया लाए और विपश्यना ध्यान उन्होंने शुरू किया। ये भगवान बुद्ध की देन है, जिसमें बेसिकली वो कहते हैं कि आपको ट्रेनिंग ऐसी दी जाती है जिसमें आप अपने आप को विशेष तरीके से देखते हैं। तो हमने विपश्यना मेडिटेशन की, आपको आश्चर्य होगा सुन के कि एक नॉर्वेजियन था व्यक्ति, नॉर्वेजियन व्यक्ति ने भी ध्यान लगाया। वो 10 दिन का शिविर होता है अंदर जेल में, हमने वो शिविर का केंद्र अभी भी चल रहा है। 10 दिन के शिविर के बाद वो नॉर्वेजियन, उसका नाम था लियो गैसलियर, वो अभी वापस नॉर्वे में है, उसका नाम था लियो गैसलियर। लियो ने भी कोर्स किया, लियो ने कोर्स करने के बाद आप हैरान होंगे क्या किया। उसने अपने वकील को फोन मैसेज भिजवाया, मैंने कचहरी में पेश होना। तो वकील ने बोला क्यों, क्योंकि तू तो 10 साल की जेल है, तुझे सजा हो जाएगी, तेरी अभी अभी तेरी टर्न नहीं आई, तारीख नहीं है। बोलो नहीं नहीं नहीं, टेक मी, मुझे जाना है, मैंने जज आपको कुछ कहना है। तो कहते क्या कहना है, बोले मैंने उनको कहना है कुछ, आप मुझे पेश करो। तो वकील बड़ा परेशान हुआ कि कुछ गड़बड़ ना कर दे, उसके केस का क्या होगा, उसके क्लाइंट को सजा हो जाएगी। तो उसके बोला मुझे लेके जाओ, ये हकीकत है, ये मेरी पुस्तक में लिखी हुई। तो उसने जज के सामने गया, जज को बोला, जज साहब मैं अपना जुर्म कबूल करता हूं, आपने जो मुझे सजा देनी है दे दीजिए, लेकिन मैं अपने आप को मुक्त करना चाहता हूं। मैंने जो गलती की मैं उसकी रोज सजा भुगता हूं, आज मैं मानता हूं कि मैंने ये गलती की, आपने मुझे जो सजा देनी दे दे, मुझे पता तो चल जाएगा कि मैं कितने साल के बाद मुक्त हो जाऊं, लेकिन मैं अंदर से मुक्त हो गया क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि मैंने ये गलती की, आपने जो मुझे सजा देनी दे दो, लेकिन मैं आजाद हूं, आपने मुझे आजाद करना या करो आपकी इच्छा, लेकिन मैं मानसिक तरीके से आजाद। उसने क्या बोला, आप और हैरान होगे सबके, उन्होंने क्या बोला कि जज साहब आप मुझे 5 किलो हेरोइन की सजा दे रहे हो, 5 किलो। जज साहब मेरे पास तो 10 किलो थी, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ, इनसे पूछो मेरे बाकी के 5 किलो कहाँ गए, वो कौन ले गया, वो कौन कहाँ गया, वो 10 किलो थी। तो उन्होंने कहा तू जानता है कि तू क्या कर रहा है, बोला हाँ जज साहब मैं जानता हूँ, मैंने विपश्यना मेडिटेशन की और मैं मुक्त हो गया। विपश्यना में इंसान अंदर से अपने आप को पहचानता जाता है, क्योंकि ऐसे का ट्रेनिंग मिलती है उस 10 दिन की टोटल साइलेंस की शिविर में, कि आप अपने आप को पहचानने लगते, बल्कि आप अपने आप को देखने लगते हैं कि आपके अंदर कहाँ क्या हो रहा है, क्या हो रहा है आपके अंदर। देखो कोई डिग्री नहीं ले रहा था, मास्टर्स नहीं कर रहा था, वो अपनी मानसिकता की सफाई कर रहा था, अपनी सोच की। तो आपने शब्द मेरे लिए बोला है इनर फोर्स, इस इनर फोर्स ने जब उसने कबूल कर लिया और साथ में ये भी जज से और भी सच बोल दिया कि मेरे पास 5 किलो नहीं थी, 10 किलो थी, और इसके लिए बाय लॉ 10 years इज अ फिक्स्ड इम्प्रिजनमेंट, इज नॉन नेगोशिएबल। कुदरत ने उस आदमी से खेल क्या खेल किया आपको मालूम है, जब उसने बोला तो ये बात उतने नॉर्वे के टेलीविजन पे आ गई कि हमारे नॉर्वेजियन ने एक ध्यान लगाया, एक प्रोग्राम किया और उसने कबूल कर ली, अब वो कन्विक्ट हो गया। अब कन्विक्शन के बाद प्रेसिडेंट के पास पावर होती है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास माफ करने की, क्षमा याचना की।
अब नॉर्वेजियन गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कहने लग गया कि इसको ये जो सजा इसने अपनी पूरी कर ली इसको आप ट्रांसफर कर दो, ये सजा हम नॉर्वेजियन जेल में इसकी कटवा देंगे, कम से कम अपने माँ बाप को तो देख सकेगा, माँ बाप को देख सकेगा, आप उसको ट्रांसफर कर दो फ्रॉम कॉन्विक्ट टू कॉन्विक्ट। कैन यू बिलीव इट, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास गए। और ये भी भाग्य से बात थी कि नॉर्वेजियन के प्राइम मिनिस्टर इंडिया विजिट कर रहे थे और फिर नॉर्वेजियन के लोगों ने उसकी माँ को इंडिया भेजा, उसकी माँ उसको मिलने आई है, इस वजह से पता चल गया कि वो उसका बेटा कहाँ है, क्योंकि अभी तक खोया हुआ था। तो वो दिल्ली में आई, उसकी माँ उसको मिली। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए प्राइम मिनिस्टर ऑफ नॉर्वे ने प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को अपील की कि इसको क्षमा याचना कर दो। अब तो उसने मान ली बात। तो कैन यू बिलीव इट, द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया डिड गिव हिम फॉरगिवनेस एंड ही वेंट बैक टू नॉर्वे, और वो नॉर्वे चला गया और नॉर्वे में जाके उसने विपश्यना केंद्र खोला। अब मुझे बताओ बदली कहाँ आई, तिहार जेल वही, साथी वही, बैरक वही, खाना पीना वही, कोई नई दवाई नहीं दी। लेकिन उसने जब ध्यान लगाया, सीखा उसने विपश्यना में अपने आप को जांचना, अपने आप को समझना, अपने आप को देखना, उसकी आत्मा ने मुक्ति मांगी और वो स्थिर हो गया और जाके उसने क्षमा याचना मांगी और कुदरत ने उसका, ये नहीं मतलब मेरा कहने का ये कि अब सारे जने झूठी माफी मांगने लग जाएं और जज उनको माफ कर दे। और आज ये नहीं हुआ। आज के मैंने अखबार में पढ़ा कि कोविड की वजह से कई तिहाड़ जेल के लोगों को जल्दी रिहा कर दिया ताकि वो भीड़ कम करने के लिए। तो वो क्या हुआ, 10 दिन के बाद वापस रॉबरी की फिर से पकड़े गए क्योंकि वो तैयार नहीं थे जेल से निकलने के लिए। लियो गैसबियर को हमने अपने जेल के प्रोग्राम्स के थ्रू तैयार किया था, माहौल बनाया था, शिक्षा का, शांति का, स्वच्छता का, खेल कूदे का, सत्संग का, धीरे धीरे हम लोग मेडिटेशन की तरफ चले गए, एक माहौल बनाया। उस माहौल से उसने उसका उसमें अंतर आत्मा में अंतर आ गया। सो स्कूल टीचर माहौल बनाते हैं, टीचर्स का मतलब क्लास में ऐसा माहौल बनाए जिसमें बच्चे में नई समझ जागे, खुद को समझने की जागे। तो पढ़ाना तो है, अरिथमेटिक सिखाना है, साइंस पढ़ानी है, साइंस सब कुछ सिखाना है, लेकिन अपनी समझ बढ़ानी जो है, मैं समझती हूँ ये असली रोल है माँ बाप का और किसी भी एक इंस्टीट्यूशन का, जो अपने बच्चे को, स्टूडेंट को, विद्यार्थी को उसकी समझ, अंदर की समझ बढ़ाते हैं, चाहे वो योगा कराए, चाहे कुछ और तरीका अपनाए, आप उसको जीवन भर के लिए तैयार करते हैं। वो अपना विद्यार्थी भी अच्छा बनता है, नागरिक भी बनता है, लेकिन सबसे बड़ी बात वो एक जिम्मेवार नागरिक बनता है, एक जिम्मेवार नागरिक जो अपने अधिकार तो जमाता है लेकिन दूसरों का अधिकार नहीं छीनता है, वो दूसरों का अधिकार का हनन नहीं करता है, वो दूसरों का अधिकार की ज्यादा कदर करता है। आप मुझे बताइए कोविड में क्या हो रहा है, आप मुझे बताइए ये क्यों पहन रहे, ये क्यों पहन रहे आज, ये क्यों पहन रहे, पता क्यों पहन रहे, ताकि मेरी मेरी छींक आपको ना पहुंचे, मेरी खांसी की छींक आपको ना पहुंचे और आपकी छींक मुझे ना पहुंचे, मैं भी इसी में खांसी करूं और छींक करूं, आप भी अपनी, मैं आपको बचाऊं आप मुझे बचाओ। इसको कहते हैं एक जिम्मेवारी वाला नागरिक। ये जिम्मेवारी जो है ये मास्क सिखा रही है। अब कितना मेहनत लग रही है, कितने, अगर हमने पहले दिन से सबको जो कहा था कि मास्क पहनो, सब व्यक्ति अगर पहले दिन से मास्क पहनने लग जाए, और प्रधानमंत्री जी ने कहा था 2 गज की दूरी, अगर सारे जने ये करने लग जाते और 2 गज की दूरी का अमल करने लगते, आज इंडिया नंबर 1 होता, इसमें नहीं कोविड फैलती, नहीं होती इतनी महामारी। आज 8,000 से ज्यादा व्यक्ति को जान खोना पड़ा, 8,000 से ज्यादा, लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि मेहनत से रिकवरी भी 50% है, जो भी इलाज के लिए आए 50% रिकवरी भी हो गई, लेकिन अभी भी कई शहरों में लोग अभी भी ये मास्क नहीं पहन रहे। ये जिम्मेवारी का है, एक जिम्मेवार नागरिक एक बारी कह दिया वो कहना मानता है। बच्चे घर में हैं, पढ़ रहे हैं, बच्चों को होमवर्क दे दिया, वो पढ़ रहे हैं, होमवर्क कर रहे हैं, वो कहना मान रहे हैं। समय बदलता है, हर समय चुनौती का आता है, हर चुनौती का सामना करना पड़ता है, हर चीज एक बराबर नहीं होता है,
ये है इसको सही शिक्षा ग्रहण करने का, इसको कहते इनर फोर्स बनाने का। यही मैं सोचा ये कुछ मिनटों में मैं आपको उदाहरण से बताऊं, क्योंकि डिस्टेंस है, इससे बेटर है कि आपको एग्जैक्टली थ्योरी से प्रैक्टिकल बता दूं कि ये संभव हो सकता है अगर हमारे देश में, और ये तो हमारी देश की विरासत है, योगा, ध्यान लगाना, सत्संग करना, अच्छी अच्छी किताबें पढ़नी, ये हमारी मानसिकता का इनर फोर्स, गीता पढ़नी, अच्छे अच्छे वेद समझने, मंत्र जाप करने, सही तरीके से प्रार्थना करनी, बड़ों का आदर करना, घर में माँ बाप का हाथ बटाना, पैसा बर्बाद ना करना, समय बर्बाद ना करना, ये हमारी रियासत है, ये हमारे संस्कार है। अगर हम अपने संस्कारों पर चलेंगे, पेड़ लगाना, हर जन्मदिन वाले दिन अपने जन्मदिन वाले दिन पेड़ लगाओ, माँ बाप का जन्मदिन पेड़ लगाओ, माँ बाप के लिए एनिवर्सरी है पेड़ लगाओ। जिस दिन अगर हम सब पेड़ लगाने लग गए, हर साल हमारे देश में 1 बिलियन पेड़ लगेंगे, 1 बिलियन। मान लीजिए उसमें से 200-300 मिलियन नहीं चले, मान लीजिए 500 मिलियन कट गए, 500 मिलियन पेड़ तो बना लगातार लगते जाएंगे, खड़े होते जाएंगे। मैं कहती हूँ उसमें से 100 मिलियन भी बच जाए तो बहुत अच्छी बात, बहुत बड़ी देन है। लेकिन अगर इसको कहते हैं मानवता की जिम्मेवारी, तो ये है मानसिकता। अगर हम अपनी मानसिकता बढ़ाएं, मानसिकता को स्ट्रॉन्ग करें, सुदृढ़ करें, स्वच्छ करें, पॉजिटिव बनाएं, जिम्मेवारी वाली एक तरफ ले जाएं, तो कुछ भी संभव है। आगे मेहनत जो भी करेंगे उसमें हमें खुशी मिलेगी। कामयाबी उसको होती है जिसको खुशी है। अगर आप दुखी हैं लेकिन इनाम ले रहे हैं उसका क्या फायदा, दुखी हैं लेकिन इनाम ले रहे हैं दुनिया के लिए उसका क्या फायदा, लेकिन कोई इनाम नहीं है बाहर का, लेकिन आप खुश हैं, आप सुखी हैं, आप कामयाब हैं। सो आपकी कामयाबी का राज होना चाहिए आपका अंदरूनी सुख। अगर आप थोड़े में सुखी हैं आप कामयाब हैं, अगर आप बहुत बड़े में भी दुखी हैं तो कामयाब नहीं है। सो मेरे भाइयों बहनों, मैं आपको ये कहना चाहती थी कि मैं सोचा मैं आपको उदाहरण दूं। आपका धन्यवाद। Great inspiring words, madam. In your entire talk, you have covered all the aspects of finding out the inner force, and you have deliberately, you know, explained us what is the power of vipassana. So we all are highly, highly, highly thankful to you, madam. Alasasya kruto vidya, avidyasya kruto dhanam, adhanasya kruto mitram, amitrasya kruta sukham. So we must not be lazy in our life. That is the mantra which you have explained us. With us we have Principal Secretary Honorable Anju Sharma Madam, Gujarat Government. So may I request Anju Madam to give feedback remarks. I'm sorry, Dr. Madam has spoken. It's not proper for me to speak. Honorable Madam, Lieutenant Governor, Madam Kiran Bedi, Honorable Minister Education, Sudhaswanta, Madam has very nicely elaborated before us her Vipassana experiences and how she has transformed the lives of so many people through Vipassana. And coincidentally, I also happen to be a follower of Vipassana, and I've been doing Vipassana for the last 5-6 years. And I have also been updating the message of Vipassana, which has been developing internal strength of your own being and also relate to your external environment in a very healthy manner. So I'm really impressed by the speech of Honorable Kiran ma'am, and this is a very comfortable she's already when I was a young girl, then I was a role model. And now in the field of sexuality also, she has been a little bit of a
seeing the things as they are. That's what we do in this day in life. And we impose and experiences and emotions on top of that, on the interpretation of things, on the perception of things, which does not, or which comes in the way of seeing the actual nature of it. And through Vipassana we realize the true nature of it. And when we start understanding the how things stick to us when we resist them, and how things go away from us when we live for them, life becomes very difficult. And another inner stress comes, which is specially required in when lot of uncertainty and impermanence is also affected. So knowing the fact that everything is impermanent and changing, what really clicked in the environment. And thank you very much for being with us and giving us the opportunity on behalf of our patient partners to present. हमारे साथ हमारे आदरणीय शिक्षण मंत्री आदरणीय श्री भूपेंद्र सिंह जी पूरा समय सर प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री जी मैडम आपको मैंने देख लिया, आप समय पे आ गए, आपका धन्यवाद. मैं और अंजू मैम एक मीटिंग में थे इसलिए लेट हो गए. नहीं कोई बात नहीं, आपका समय बड़ा कीमती होता है. आप लोगों के पास तो सोने के लिए भी समय नहीं होता, मुझे मालूम है. आपका प्रवचन बहुत बहुत अच्छा था. थैंक यू सर. थैंक यू.